आप भी चाहते अपने मोबाइल के रिंगटोन स्टाइलिश गाना या सॉन्ग आईफोन जैसा रिंगटोन लगा मोबाइल पर आईफोन बना। तो दोस्तों सिंपली इसे एग्जाम्पल फॉर पहले बता दें आप कैसा लगा सकते हैं। दोस्तों सुन के देख सकते हैं आप। काल रात्रि है कल्याणी तेरा जोड़ धरा पर There's a meeting in my bed. चांद वाला बुकड़ा लेके चलो ना बाजार। तो जी हाँ दोस्तों, आपने इतना बहुत सारे यहाँ पर बहुत सारे मिल जाएंगे रिंग। तो आप मोबाइल में लगा सकते हैं दोस्तों, बहुत सारे मिल जाएंगे। तो आप भी लगाना चाहते तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। तो चलिए बैक आ जाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सिंपली से आपको एक प्ले स्टोर जाना, प्ले स्टोर से एक छोटी सी ऐप, एकदम छोटी सी ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोडिंग करना होगा। सिंपली से आप चले जाते हैं हम प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आप भी चले जाए, छोटी सी ऐप है, 2-3 MB का ऐप है। तो सिंपली से प्ले स्टोर में आने के बाद दोस्तों सिंपली से आपको सर्च बॉक्स का यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है लाल पेन से गिरा हुआ। अपने मोबाइल में सर्च कीजिए, यहाँ पर लिखिए जेडगे। दोस्तों सिंपली से JEDGE सर्च मारिए, उसके बाद फर्स्ट नंबर में ऑप्शन आ जाता है, आपको दिखाई देता होगा जेडगे। तो सिंपली से JD हमारे उसके बाद जेडगे ऑप्शन आ जाता है। आने के बाद दोस्तों सिंपली से आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने पहले से इस ऐप को इंस्टॉल कर रखा है। आपके मोबाइल में इंस्टॉल नहीं होगा ये ऐप। तो सिंपली से आप इस ऐप को इंस्टॉल कर ले। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों सिंपली से आप देख सकते हैं हमारी इस मोबाइल में यहाँ ऐप आ गया हुआ है। तो ऐप को सिंपली से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों सिंपली से ये ऐप कोई प्रोफाइल कोई प्रोफेसेस नहीं मांगता है। तो सिंपली से आपको लगाना है रिंगटोन। तो सिंपली से आपको रिंगटोन का ऑप्शन दिखाई दिया होगा। तो सिंपली से आपको लाल पेन से रिंगटोन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंपली से आप देख सकते हो ऐसा ही आपका मोबाइल में ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद दोस्तों सिंपली से आप भी खतरनाक लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर ऐसे लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं। थोड़ी देर वेट करेंगे, नेट का प्रॉब्लम है दोस्तों, थोड़ी देर वेट करेंगे दोस्तों, नेट का प्रॉब्लम है। हेलो, उठा लो, फोन आया है। आपका फोन बज रहा है, टिडिंग बोल रहा है कब से। वो कुछ चिल्ला रहा है, उसको कुछ परेशानी हो रही है, उठा लो फोन। हेलो, फोन बज रहा है, उठा लो फोन। दोस्तों जी हाँ, आपने सही सुना। iOS एकदम बहुत ही खूबसूरत आपको देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर सुनकर दिखाई देते हैं। यहाँ पर हिंदी कॉमेडी अपना नाम का भी बना सकते हैं। यहाँ पर सर्च मार के देख सकते हैं। यहाँ पर हमने सोच रखा था मोहब्बत ना करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने सुना है, ऐसा ही आप भी लगाना चाहते हैं। जैसे कि हम एग्जाम्पल वो किसी को हम लगाना चाहते हैं दोस्तों, देख सकते हैं। थोड़ी देर वेट करेंगे दोस्तों, नोट का प्रॉब्लम दोस्तों, हमें ये रिंगटोन लगाना है मोबाइल की। तो सिंपली से यहाँ पर जो गोल का आपको लाल पेन से घिरा हुआ आइकन दिखाई देगा, सिंपली से किसी जगह क्लिक कर देगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंपली से आपके मोबाइल में ऐसा ओपन होगा। ओपन होने के बाद लाल पेन से घिरा हुआ आइकन आपको दिखाई देता होगा व्हाइट में। तो सिंपली से उस पर कर देगा क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंपली से आपको सेट रिंगटोन का ऑप्शन करना ऑप्शन है। तो सिंपली से सेट रिंगटोन पर क्लिक कर देगा। सिंपली से करने के बाद दोस्तों सिंपली से आपके मोबाइल में ये रिंगटोन लग गया था। अगर आपका फ़ोन करेगा कोई दोस्त तो आपका ये रिंगटोन बजेगा। तो दोस्तों आज का वीडियो आप लोग को कैसी लगी तो कमेंट करके जरूर बताइए। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं की है, इस वीडियो को लाइक कर दे। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में ऑल दबा। चलिए मिलते हैं वीडियो।